दोस्तों नमस्कार, मैं राजेश पुनिया। आज मैं बैठा हूँ हिसार सिटी डाबड़ा चौक पे शिवम क्लिनिक हेल्थ केयर पे डॉक्टर राजवीर सिंह जी के साथ। राजवीर सिंह जी ने हमारे ई-बायोटोरियम के प्रोडक्ट यूज़ किए, तो इनको और इनकी फैमिली में इस प्रोडक्ट से क्या रिजल्ट मिले, क्या बेनिफिट मिले, उसी के बारे में जानने के लिए हम इकट्ठा हुए हैं। तो डॉक्टर साहब, मैं जानना चाहूँगा कि आपने जो प्रोडक्ट यूज़ किए उसके बारे में आप प्लीज़ बताइए हमारे व्यूअर्स को। नमस्कार पुनिया जी, मैं डॉक्टर राजवीर सिंह शिवम हेल्थ केयर डाबड़ा चौक हिसार से बोल रहा हूँ। मैंने पुनिया साहब से ई-बायोटोरियम के प्रोडक्ट्स लगभग 25-30 दिन पहले मैंने परचेज किए थे, जिसका मुझे सबसे पहले जो रिजल्ट मिला, इंस्टेंट रिजल्ट मुझे मिला कि मुझे स्नोरिंग की, खराटों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी और काफ़ी सालों से थी। तो ये प्रोडक्ट यूज़ करते ही मुझे पहली नाइट यानी कि फर्स्ट डे मुझे इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिला कि आज लगभग 25 से 30 दिन हो चुके हैं, मुझे खराटे की प्रॉब्लम में बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। दूसरा, मेरे को जो सेकेंड वेव में जो कोविड की प्रॉब्लम हुई थी और उससे मेरी काफ़ी तबीयत खराब होने के कारण मुझे जो शरीर में थकान सी रहने लगी थी, वो मेरी प्रॉब्लम जो है लगभग 10 से 12 दिन बाद मेरी ठीक हो चुकी। सुबह उठने में जो मेरे को परेशानी होती थी वो अब मुझे बिल्कुल भी नहीं है। वो सारा मैं क्रेडिट इस प्रोडक्ट को देता हूँ। और तीसरा जो रिजल्ट है वो मेरी वाइफ के ऊपर है। वो मेरी वाइफ पिछले लगभग 10-12 दिन से इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रही है। तो उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम थी नींद की और माइग्रेन की, तो उनको भी अभी नींद की तो प्रॉब्लम 100% ठीक हो चुकी है उनकी, और माइग्रेन की अभी तक दोबारा उनको कोई कंप्लेंट नहीं है। बाकी 1-1.5 महीने के अंदर पता चलेगा कि वो 100% क्योर है कि नहीं। तो मैं 100% इससे सेटिस्फाई हूँ इस प्रोडक्ट से, और मैं एज ए डॉक्टर आगे मैं इसको प्रमोट कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें। तो थैंक यू पुनिया जी।